देखो ना कैसा नजारा है, सभी से तो प्यारा है ये नदी है। तो गर्म महीना का तो बहुत मजा आएगा ये जगह में। गर्म महीना में नहाने में गर्म है, हवा भी सरसर मारेगा। ठंडा महीना को बहुत दिक्कत था, लेकिन मार्च महीना आ गया, मार्च से गर्म होने को है तो बहुत मजा आने वाला है। यहाँ हम लोग नदी वहाँ स्विमिंग कर सकते हैं, वो नदी में तो मजा आएगा। ठंडा में थोड़ा दिक्कत था, बट गर्म महीना आ गया तो अच्छे लगेगा, मज़े ही है। डायरेक्ट हम लोग का ये बरंडा से ऐसे दिखेगा तो डायरेक्ट रिवर का सीन आता है, मज़ा आता है। नदी देखने से एक सुकून मिलता है। गाइस एवरीवन, गुड मॉर्निंग गाइस। तो फिर से नया दिनचर्या एंड नया मॉर्निंग। तो आज का काम का नज़ारा भी दिखाऊंगा, तो आज भी अच्छे होगा आई होप। तो फिर से काम को करेंगे, इस ड्रम को फिट करेंगे। नया ड्रम है, 5 पीस आके बैठा है, इसको फिट करेंगे। तो शॉप भी मामा ने ओपन कर चुका है। थोड़ा देर का बाद कस्टमर आ जाएगा, उसका वो ड्रम को फिट करेंगे। तो एयर को भी, हवा को भी बिल्कुल भर के रख चुका है, सब कुछ रेडी है। बस काम करने को, कस्टमर आने को तो काम करने को का धूप है तो अच्छे लगेगा। हाथ मुँह धो के आ गया, तो चाय भी पी चुके हैं। तो हम लोग का नदी सवेरा सवेरा मुख धोना पड़ता है, वहाँ जाके वो जगह में जाके। तो यहाँ में पाइपलाइन नहीं है, तो हम लोग रिवर में जाके ही हाथ मुँह को धोता है। ये दिंखो रिवर, तो उसी में जाके हाथ मुँह धोता है एंड रेडी होता है। मज़े आएगा आज के दिन भी। क्या क्या काम चलता है गाइस आप सबसे शेयर करेंगे, प्यार को बाढ़ेंगे। আজি बनी वो ढेकिया साग, इटू ढेकिया साग आछे साई लोग आपने अरुणाचल ढेकिया साग यो नेपालीले भन्यो भने निङ्ग्रो भन्छ। हेर्दैछ त देखेन अभी निङ्ग्रो देखेन भयो। तो ये 12 बजे का लंच के लिए बना रहा है। तो इसको बोलते हैं निंग्रो नेपाली से, हिंदी से क्या बोलता होगा। तो ये बहन बना रहे हैं, तो बहुत टेस्टी होता है। इसको सूखा फ्राई करना है, इसका साथ आलू ऐड करने से बहुत मज़ा आता है खाने में। तो शायद विटामिन भी होता होगा, ग्रीन है मतलब विटामिन सी होगा, ई डी कुछ तो है, लेकिन कुछ तो है। तो ये 12 बजे के लिए है। तो आज फाइनली मामा ने बड़ा टायर को बना रहा है। मामा कितने नंबर हो ये टायर को? 102। हाँ 1020 है। तो मामा को बहुत एक्सपीरियंस है ये माने बड़ा गाड़ी का, क्योंकि नहीं होने से 25-30 साल ट्रक ड्राइवर रह चुका है। हमको बताया इसने कैसा खोलना है, कैसे जोड़ना है, कैसे घुराना। मामा पूरा बता देता हमको, बट मामा का अभी थोड़ा दम जो कम हो गया ना, लेकिन मेरे को सिखा के जा रहा है। तो हमको सिखा दे रहा है जितना आइडिया है। तो थैंक यू मामा। भगवान ने ऐसे जिंदगी दिया है, 6 महीने बुरा होता है, 6 महीने जवान होता है। तो गाड़ी होगा अपना ये विशाल भाई का, इसीलिए हमको बोलता है, आप लोग एवरग्रीन बोलता है। तो आज आया है तो बना के देखा, तो काफी बने बहुत बढ़िया है। बड़ा टायर बनाने के लिए बहुत मजा है। तो मामा भी देख ही रहा है, हम भी कर ही रहा है। तो देखते हैं। ये है लोकल माछा रमेश का। तो आज जिसका भी है, तेरे तूने पकड़ा तो तेरे सोच लो। तो ये लोकल मच्छी है, काफी विटामिन होता है। तो काफी मेहनत लगता है। 3 चढ़िया चल ही रहा है। तो मामा नया नया आइडिया दे रहा है, हवा जल्दी निकालने के लिए टायर के नीचे ट्यूब रखना है, फट से हवा निकलता बोला। तो चल ही रहा है काम आज के दिन चढ़िया भी। तो हम लोग को टेंगाहाट हाईवे में ये बच्चा लोग भी आया है। तो मेरा तो हालत खराब है भाई, कभी किए ही नहीं। तो करेंगे आस्ते आस्ते। तो ओके ट्यूब को लेके आते हैं। मामा ट्यूब भयो मामा, ट्यूब को लेके आते हैं। तो ये ट्यूब को हम चिपकाएंगे, इसको मारेगा गरम पेच, क्योंकि 10 टन बोकने वाला गाड़ी है तो इसको मार देगा गरम पेच। और 15 टन 10 चक्के और 6 चक्के
इसको चिपकाएंगे एक छेंदा को, तो बड़ा गाड़ी का है, तो गर्म करेंगे और बढ़िया से चिपका देंगे। तो इसको ये वाला बहुत बढ़िया है, जितना आप बड़ा कट होगा तो इसको लगा सकते हैं बढ़िया से। फाइनली ओके। तो बहुत सिंपल है ये लगाने को, सिर्फ खोलना जोड़ना ही दिक्कत है, बाकी बात बहुत सिंपल है, कोई ताकत वाली काम नहीं है। सिर्फ खोलना एंड जोड़ने में थोड़ा तकलीफ होता है, बाकी तो रगड़ना है एंड डाल देना है बस। तो फाइनली मशीन स्टार्ट, तो हवा को दे देंगे 150 तक रिकमेंड करता है ये गाड़ी के लिए, 150 हवा रिकमेंड करता है। तो हम लोग डालेंगे इसमें 150 हवा ना मामा, कितना 150 ना, तो 150 हम लोग डाल देंगे इसमें हवा। जो 15 टन का गाड़ी है, 15 टन का गाड़ी है ना, तो इसको 150 एयर नीड होता है, इसको जरूरी होता है। 150 डालना ही पड़ेगा, तब जाके 15 टन बुकता है, तो 15 टन तो आ गया अपना फॉलोवर है, तो देख के आ गया।